أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبس أن جاء بعجل حنيذ. چنانچہ سابقہ واقعات جن کا تذکرہ کلام پاک میں کیا گیا ہے اس سلسلے کی کڑی میں آج کے اس واقعے میں پیغمبر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے کے ساتھ ساتھ پیغمبر لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم اور ان کی بدعملی بدفعلی توحید سے ہٹنے کے بعد معاشرے کی تو خرابیاں عام تھیں سو تھیں جو کم و بیش ہر قوم کے اندر رہی جیسا آج بھی ہیں. معاشرے کے خرابیوں میں انتہائی بری قسم کی حرکتیں بھی اس قوم کے ساتھ ہوتی رہیں. اللہ تعالیٰ کا غضب ان پر نازل ہوا گرچہ کہ پیغمبر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سلسلے میں نرمی سے متعلق مظاہرہ کیا فرشتوں کے روبرو انہیں بواسطے فرشتے اللہ تعالیٰ سے آپ کی اس کیفیت کی تعریف فرمائی. اللہ تعالیٰ نے ان ابراہیم لحلیم لأواہ منیب حلیم لأواہ منیب کسی کا دکھ درد زیادہ دیکھا نہیں جاتا تھا ترس کھانے والے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں آہوزاری کرنے والے پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر تھے. پھر انہیں بتا دیا گیا کہ فیصلے خداوندی حکمت و مصلحت کے مطابق ہے. چنانچہ اس قوم کی کیا حرکتیں تھیں کیا غلطی تھی عقید توحید کے علاوہ اس پہلو کا بھی ذکر اب آج کے عنایتوں کے سلسلے میں چلتا رہے گا. لیکن سب سے پہلے جس میں قدرت کے نشانیاں جو اللہ تعالیٰ کو ماننا یقین رکھنا کیسے ہے. ظاہری کائنات کو پیدا کر کر ایک نظام کے تحت یعنی اس کی ایک فطرت بنا دی جو نظام ہے جو سبب کے ساتھ ہر چیز چلتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی قدرت اسباب کا وہ محتاج نہیں ہے جبکہ کائنات کے نظام کو اسباب کے ساتھ جوڑ رکھا ہے. انسانوں میں سب سے بڑی کثرت غلطی یہی ہے کہ سبب تک آ کر پہنچتے ہیں سبب بنانے والا اس کے پیچھے جو ہے اس کے آگے اپنے فکر کو نہیں بڑھاتے. ایمان کے اندر اس فکر کو آگے بڑھانا ہے. سورج کی گردش ایک نظام بنا دیا. اس قسم کی گردش پہ سورج دنیا کے اس حصے پہ ظاہر ہوگا تو دن کہلائے گا کہ دنیا کے اس حصے کے اوپر زمین کے کرے پر اس کی گردش ہوتے رہے گی تو اس جانب پر اس کی روشنی نہیں آئیں گی تاریکی ہوں گی. اتنا اختلاف اللیل و النہار ہر چیز کو اس سے بنائے. سبب کو پیدا کرنے والا جاری رکھنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی اور اللہ تعالیٰ اس کے محتاج ہے نہیں ہے. اس کی قدرت کیا کیا یہ بتا دی گئی. چنانچہ واقعات کا ایک چیز ہے جو اس عقیدے کو درست کرنے کے لیے پیغمبر سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کی تفصیل آئے گی سورہ سعد میں اور دیگر مقام پر لیکن سورہ سعد میں خاص طور پر جس میں نظام شمسی کے اندر سورج کو روک کر پھر پیچھے پلٹایا گیا پھر آگے بڑھنے دے دیا گیا.
आग को जलाने वाली फितरत बनाया, ठंडक और राहत वाली कैफियत बनाकर बता दिया, वगैरह वगैरह का एक पहलू है। तो चुनाचे पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाक़े में भी इस कस्म का एक पहलू का जिक्र है। साथ ही साथ अल्लाह ताला की महबूबियत में बंदा दाखिल हो जाता है, पूरी तरह हर चीज़ में अल्लाह ताला का हो जाता है, तो फिर अल्लाह ताला उस बंदे के किस तरह हो जाते हैं उसकी एक वजाहत है। चुनाचे बखुदा यकीनन कद जात रसूलना, यकीनन हमारे रसूल आए, उसी को लखत कह देते हैं तो कसम के माना बन जाते हैं। बखुदा यानी बात खतई पक्की है, जैसा वाकया जैसे कुदरत का मुजाहरा हुआ जबकि तुम थे नहीं, तुम्हारे ज़माने की बात नहीं, तुम्हारा रब इस उम्मत के अफराद को बताता है, वाकया सुना होगा ऐसे वैसे, वाकये की सही कड़ियाँ इस तरीके से कि हमारे रसूल जमा का सिगा है, जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम और आपके साथ और चंद फरिश्ते, पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास पहुँचे, बशारत और खुशखबरी वाला पैगाम लेकर अल्लाह ताला की तरफ से, फितरी निज़ाम के खिलाफ वाली चीज़ कुदरत वाला निज़ाम बताते हैं। ये उस वक्त पहुँचे जब पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम कम से कम अदद बताने वाली रिवायत 100 बरस के हैं, उससे उम्र बढ़ाकर बताने वाली रिवायत 120 बरस के हैं। जवानी और जवानी का वो हिस्सा जिस हिस्से में बाप बनने के अज्ज़ा उसके खून में मौजूद होते हैं, उस मरहले से गुजर चुके हैं के बाद वाले मरहले से मेल मिलाप इस दिवाजी ज़िंदगी उसके नमूने बाकी रह सकते हैं, रहते हैं, लेकिन साहिब औलाद बनने के चांसेस नहीं होने के बराबर होते हैं, कहीं कहीं इक्का दुक्का वगैरह। तो इसी तरह आपकी अहलिया हजरत सारा अलैहिस्सलाम ये कम से कम अदद बताने वाली रिवायत 90 बरस की है, यानी 90 बरस की बूढ़िया, उम्र और आगे बढ़ाकर बताने वाली रिवायत के मुताबिक 99 बरस के। तो गोया मियाँ बीवी में पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम हज़रत सारा के दरमियान में उम्र वाला फ़र्क 10 या 20 साल के करीब करीब है, 10 ता 20 बरस का फ़र्क है। अब रिश्ते नाते की वजाहत की ज़रूरत नहीं, आम तौर पर शादी ब्याह ख़ानदानों में ही हुआ करती है, गैर ख़ानदान में की जा सकती है। कुरान ने ऐलान कर दिया फलां फलां रिश्ते नसब से ताल्लुक़ रखने वाले शादी ब्याह के लिए हमारे लिए हराम है। वहिल्ला लकुम मा वरा ज़ालिकुम, इसके सिवा चाहे रिश्ता नसब रहो ना रहो, बस इंसान है ये काफ़ी है। माँ बाप की सारी चीज़ें लोगों का कहना इस ख़ानदान में करना उस ख़ानदान में नहीं करना, ये सब के सब ये ज़हन उड़ान है। इजाज़त खुदाबंदी आम है, की जा सकती है। अब ख़ानदान में करना गैर ख़ानदान में करना वो हिकमतें वो मसीहतें उसकी एक बहस मुस्तकिल है। म
पास पहलुओं से ही अपने सिलसिले नसब के खानदान की बड़ी हिफाजत भी हुआ करती है वगैरह वगैरह, उस किस्म के तफसीलात भी हैं, ज़रूरी नहीं है उसका जानना। इंतहा इख्तसार के साथ हज़रत सारा जो आपकी अहलिया हैं, आपकी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हकीकी चचाजाद बहन हैं, चचेरी बहन से पैगंबर लूत अलैहिस्सलाम, पैगंबर लूत अलैहिस्सलाम हज़रत सारा के भाई हैं, पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के भाई के फर्जंद भतीजे हैं, खानदानी एतबार से एक कड़ियाँ हैं। उसका इल्म देना मकसद नहीं है, उस चीज़ का जानना एक कमाल भी नहीं है। दुनिया के रिश्ते नाते उसकी एक हकीकत है, अल्लाह ने बता दिया, लेकिन सबसे ज़्यादा हक तो ये है, रूह एक अलग चीज़ है, ये बदनी जुस्सा ख़ानदानी एतबार से मिलना वो एक अलग चीज़ है, अरवाह का ताल्लुक़ ख़ानदानों से जुड़ा हुआ नहीं, इस जसामत वाली चीज़ का ताल्लुक़ ख़ानदानी खून से जुड़ा हुआ है। इसलिए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम से दरियाफ़्त किया गया, आपकी हर चीज़ में खोज में लगे हुए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशाब से तो वाकिफ हुए, बस यहीं तक कामयाब हुए, ना सहाबा ना अज़वाज मुतहररात किसी ने भी आपके बरास को, जिसको पाखा ना कहते, जानने की देखने की मालूम करने की लाख कोशिश कर चुके, कभी किसी की नज़र नहीं पड़ी, जबकि आप ख़ज़ाए हाजत के लिए जाया करते थे, आखिर में दरियाफ्त भी कर लिया करने वालों ने, अजवाज में भी गैर अजवाज में से। आपने फरमाया जितने अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम होते हैं उनकी रूह एक ख़ास रूह होती है, ये बदन जुस्सा तो ख़ानदानी ना सबसे वो तो ज़ाहिर है, बदन के अंदर एक रूह एक अलग चीज़ है, बदन एक अलग चीज़ है, जब तक वो रूह इस बदन में उसकी बदन की कदर है। बाद में फरमाया हम अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम की अरवा जन्नत की ख़ास अरवा होती हैं, और इनके फराज को ज़मीन फौरन निंगल लेती है, किसी को किस तरीके से नज़र आएगा वगैरह वगैरह, वह खैर बताना मकसद नहीं है। देख बदन एक अलग चीज़ है, उसके अंदर अरवा एक अलग चीज़ है, अलगरज। अब बात तो पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास बशारत कहीं की बशारत थी, सारे अस्बाब फितरी तकाज़े ख़त्म, बशारत के साथ भेजे ये फरिश्ते आए हैं, पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी पता नहीं, कम उम्र नौजवान इंतहाई खूबसूरत शक्ल सूरत में आपके पास वारिद हुए पहुँचे। पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ख़ास खसूसियत और इम्तियाज़ ज़ियाफ़त, ये मेरा है मैं इसको खिलाऊंगा, ये मैं जानता हूँ इसको दूंगा, ये कभी नहीं लाया ना हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा किया। बल्कि मुहक्किकीन ने यह कह दिया हकीकी सादात
शख्सियत की निशानी अलामतें देखना है तो उनके मिजाज में हाथ का खुला होना, फैयाजी और सखावत वाली कैफियत जिसके अंदर है, या और ज्यादा तस्दीक वाली कैफियत की हकीकी सादात है। नसब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा है, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो शहर है उस शहर के उससे पहले की भी खसूसियत रही, आज भी अब तक भी वो ज़ियाफ़त वाला पहलू उसके मुकाबले में वो पहलू अरब के दूसरे ममालिक में बल्कि मक्के में भी बहुत कम नज़र आएगा जो मदीने में नज़र आएगा वगैरह वगैरह। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इत्तेफाक से आपके चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में वकालत थी। कई वाक़ियात की तफसील है, आपने फरमाया ये हमारे ख़ानदान में ये कहाँ से आ गई ये चीज़, ख़ास तौर पर मजाक करके उस जैसी तफसील की मुनासिबत कही है तो उसकी तफसीलात बताई जाएंगी। तो अलगरज तो पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सीरत जहाँ तक मिलती है अज इब्तिदा था इंतहा, ज़ियाफ़त ज़ियाफ़त, मेहमान नवाजी मेहमान नवाजी, किसके साथ कर रहे हैं, इस्लाम किसी ने लाया भी नहीं, सिर्फ एक बंदे ने ईमान लाया आपके ऊपर, वो भी आपके, वो भी आपके चचाजाद भाई लूत अलैहिस्सलाम, जो आज में डाले जाने वाली कैफियत तक पैदा हुई जब तक कोई मन आमन लहू लूत सूरह क़सस में वजाहत है, सारे वाक़ियात की तफसील बताकर पैगंबर इब्राहिम के ऊपर ईमान लाए तो कौन लाए, हज़रत लूत ईमान लेकर आए, फिर वो वहाँ से नस्ल मकाम हो गया, उनके शाम चले गए इब्राहिम अलैहिस्सलाम, फिर एक दूसरी कौम फलस्तीन के करीब ही लिया वो मकाम जिसको आज हम कहते हैं डेड सी, मुर्दा समंदर, जहाँ के हिस्से को जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने उस कौम पर अज़ाब के लिए पूरे ज़मीन के हिस्से को उठाकर उल्टा कर कर ऊपर डाल दिया गया, तो आज तक भी उल्टा ही है, उतने समंदर का हिस्सा आप डूबना चाहो डूबेंगे नहीं, कहते हैं कि पानी के ऊपर लेट कर तफरी वाले अंदाज में लोग मैगजीन वगैरह का मुताला भी करते रहते हैं वगैरह वगैरह, जो आज भी है, अल्लाह ने इबरत के लिए बाकी रखा लेकिन हम उसको सैर व सियाहत के तौर पर आज की दुनिया इस्तेमाल करती है। फिर ये पैगंबर इधर चले वगैरह, तो पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास बशारत लेकर ये आए अपने मेहमान नवाजी के लिए, आते क्या क्या कालू, इन्होंने क्या सलाम यानी अस्सलाम वालेकुम, जैसा मुर्दे में कहते हैं फुलां के फुलां से मुलाकात हुई तो दोनों को आपस में अलग सलग का तबादला हुआ, फिर उसके बाद ये चीज़ होते हुए ये गुफ्तगू हुई, उसके बाद ये वाकया हो गया, फरिश्तों ने सलाम किया, फरिश्तों सलाम करने के लिए आए थे, अल्लाह ने कहा था आके सलाम किया, तो बवास से फरिश्ते अल्लाह ने सलाम किया, चलो जाहिर तो फरिश्तों ने सलाम किया और आपने उसका जवाब में सलाम किया, इन्होंने वाले को सलाम किया, जन्नत के अंदर भी सलामन सलामा, सब जन्नती आपस में सिर्फ एक ही आवाज गूंजते रही, अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम, खालू सारी जन्नती के सलाम सलाम सलाम,
मैंने अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। इसलिए इस दीन के अंदर भी अहमियत बता दी गई, इन वाकियात के जरिए से इस दीन के हिस्से को मजबूत करना है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान ने तो हुक्म दे दिया, वइज़ा हुय्यितुम बितहय्यतिन फहय्यू बिअहसन मिन्हा और रुद्दूहा, मुस्तक़िल आयत शरीफ नाज़िल की। सलाम का जवाब देना वाजिब है, सलाम का तबादला चलते रहना, बहसियत मजहब बहसियत ईमान इस रिश्ते का इस नस्बत इस ताल्लुक का एहतमाम ज़ाहिर करना, तो लिहाजा सलाम करते चलना, और जिसको सलाम मिल गया जिसको सलाम किया जा रहा है उसको हुक्म दे तो ज़रूर जवाब देना। तो इसलिए मसला बना, सलाम करना सुन्नत है, जवाब देना वाजिब। दूसरी बात, सलाम करना आपको एज़ाज़ बख्शना है, जवाब देना वो एज़ाज़ इकराम इज्जत वाला बर्ताव जो कर रहा है उसको कबूल करने का नाम है। इसलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अफशुस सलाम, सलाम को आम कर दो, अतइमु ताम खाना खिलाया करो। मुज़फ़्फ़र रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैं तो चाहता हूँ कि सारी ज़िंदगी इबादतों में मखलूक के साथ जो मामलात होना है बस खाना खिलाते चलो खिलाते चलो खिलाते चलो, जिसको समझ में आता है वो इंतजाम भी करते हैं, दूसरों को ऑब्जेक्शन वाली चीज़ें पैदा होती हैं। क्या ऑब्जेक्शन? अरे दिखलावे के लिए करता, रियाकारी के लिए करता, करते रहे करते रहे, जो खुद करते भी नहीं इनको कहना आसान होगा। तीन चीज़ें खसूसियत के साथ एहतमाम करो, अफशुस सलाम अतइमु ताम सल्लू बिल्लैल वन्नासु नियाम और कमा खाला नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इस्लाम की रूह इम्तियाजी कैफियत पैदा करना है, ये कब पैदा होगी? पहले फराइज वगैरह से जुड़ने के बाद इन चीज़ों की तरफ आएगा। फराइज की अहमियत, उसकी अदायगी, उसके अंदर एहतमाम, खुशु खुजू की उसमें कमी है तो इन चीज़ों की तरफ आएगा कैसे? सलाम को करते चलो। साहबा ने तो यहाँ तक अमल किया, मैदान जंग में दोनों साथ लड़ रहे हैं, चलते चलते एक दरख्त आ गया, एक इधर से गया किधर से गया, तो चूंकि दरख्त फसल हुआ आड़ा आया जो सामने आते एक दूसरे को अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। ये आकाम माना सलामती नीज लफ्ज़े सलाम अल्लाह के अस्माए हुस्ना में से एक नाम है। इसीलिए अल्लाहुम्मा अंतस सलाम आप सलाम हैं, मिनकस सलाम सलामती वाली हर चीज आप ही के तुफैल में है, वइलैका यरजू सलाम हर किस्म की सलामती तमाम की आप तक ही पहुँचने वाली है, सारा ताल्लुक इससे। आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रिवायत कमोबेश यक्का दुक्का गिनती में मिला सकते। हकीकी तरीक़ा यह है कि फर्ज नमाज के बाद हर ऐसी नमाज जिसके बाद सुन्नतें नहीं, हर वो नमाज जैसे ज़ुहर है असर है मगरिब है इशा है, कायदा तरीक़ा है हर वो फर्ज नमाज जिसके बाद सुन्नतें नहीं। क्यों? सुन्नतों के बारे में वजाहत कर ली गई, करो कहीं को करो ये फितरत है इंसान को पूछने की, कुर्बानी करो सावने का कहीं को करना, अल्लाह ने हुक्म भी दिए इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीना अंफुसहुम वअमवालहुम भी बदल में
बेअन्ना लहुमुल जन्ना। मैं तुमसे तुम्हारे नफसानी ख्वाहिशात के मुताबिक आराम को मैं ले ले रहा हूँ, देने का वादा करो, इसके लिए तुम ये मेहनत करो। ये इवज में, बदल में, फायदे में, फुकट में नहीं, ये उसकी शान नवाजी है। दिया उन्हें, जिंदा रखा उन्हें, हयात दिया उन्हें, माल दिया उन्हें, जान दिया उन्हें, आजमाइश में डाल कहा कि इसमें से मेरे लिए ऐसा कर, ऐसा कर, ऐसा कर, ऐसा कर। तो साहबा ने कहा कि हम कुर्बानी क्यों करें, पैसे लगा कर जानवर लाकर काटे तो तुम्हारे लिए ये मिलेगा, ये मिलेगा, ये मिलेगा। अने बंदे अपनी अकल, छोटी अकल और फिक्र के लिहाज से वही काम तुम्हारा रहा, तुमसे फुकट में नहीं ले रहा हूं, तुमसे थोड़ी मेहनत सबसे ज्यादा मजदूरी दे रहा हूं, न सिर्फ दुनिया में दे रहा हूं, आखिरत में देगा हमेशा वाली। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जो उसूल ख़ैता जो बता रहा था मैं, हर ऐसी फर्ज नमाज, ऐसी नमाज जिसके बाद सुन्नतें हैं, नमाज के बाद दुआ नहीं है, दुआ नहीं है, इसलिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अभी नमाज पूरी नहीं हुई। जो सुन्नतें वो फर्ज नमाज का हिस्सा है, असल मसला फ़ायदा ये है, वो फर्ज नमाज की तकमील अब है। फिर वजह अच्छा साहबा ने तो अल्लाह ताला का जो मुतालिबा है, जो फर्ज नमाज के पढ़ने का वो उबुद कारना का तरह, तो वो नमाज पढ़ना है उसे जिस तरह के तू अल्लाह को देख रहा है, देखने ताकत है, खाली एक तजल्ली के अंदर खर्रा मूसा सही था, खर खर आवाज भी बंद हो गई, बेहोश होकर घिर पड़े, यहाँ तो नमाज के वक्त कप कपाहट भी नहीं पैदा होती, वो कैफियत पैदा करके नमाज पढ़ो कप कपाहट पैदा होती, कोई बदन में शेख के जैसा होती जुम्बिश होती, बिजली कड़के जैसी कैफियत आती है, और जिसके अंदर ये कैफियत पैदा हो जाती है उसके मुतालिक रिवायत है उस बदन के पर दोज़ख की आग हराम हो जाती है। हाँ तो बड़े इत्मीनान से भाई एक तकबी वाला मकाम भी होता है, ध्यानबन भी हो गया तो वो भी होता है, मच्छर आकर बैठा तो पूरा एहसास हमारी तवज्जो मच्छर की तरफ जाती भी है, कहने वाला इससे पाक है ये मतलब नहीं है बयान करने का, खायफ है। तो बंदे के अंदर ताकत नहीं, इसने कि अल्लाह का हुक्म है फस्तकिम कमा उमिरता, जितने आकाम दीन पर कायम रहने के हमने दिया है ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी हम माँ का, अरे इस्लाम लाकर आपके साथ मुसलमान कहलाते उनसे भी हमारा मुतालिबा एक ही है, जैसा हम चाहते हैं, जैसा हमने हुक्म दिया है उस तरीके के ऊपर कायम इस्तिकामत के साथ रहें, ये बंदे में ताकत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी फिक्र में तो मेरे बालों में से चंद बालों को सफेद बना दिया खौफ की वजह से। वो कम उम्र में कोई बूढ़ा होता बुढ़ापे के लग गया है तो लोग खुद कहते हैं क्या परेशान है, लायक हैं कौन से कम लायक हैं जो इतनी कम उम्र में आपको बुढ़ापा दिखाई दे रहा है, वह हकीकत है। वहाँ खौफ खुदाबंदी की वजह से ये कैफियत है। तो अल्लाह का तो मुतालिबा है उबुद रब्बा का कान का तरह, अपने रब को देखते हुए नमाज पढ़ो, ये कैफियत नहीं हो रही तो पूरी तरह हाजिर है मौजूद है पूरा यकीन वाली कैफियत सामने लाओ, जब लाने के बाद सारी कैफियत ने ख़त्म होना है, जब सारी कैफियतों की तरफ हमारा ध्यान है तो वह वो एहतमाम हुज़ूर रब की कमी है। तो लिहाजा बंदे की ताकत में नहीं है तो रहमतुल्लाह आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में वहाँ की सुन्नत अमल रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
जिसको कबूल फरमाया अल्लाह ताला ने। तो इस नमाज के अंदर जो कोताहियां हैं, जैसे पूरे रमजान के महीने की कोताहियों को, पूरे रमजान के महीने की कोताहियों को सदक़े फितर के इसमें, सदक़े फितर जो थोड़ा मामूली सा होता है उसका मुतबादिर अल्लाह ने करार दिया, इसी तरह नमाज के अंदर भी तो वो सुन्नतें फर्ज नमाज का हिस्सा है। तो अभी एक नमाज हुई, जोर के 12 रकात पढ़ा, ये नहीं जोर के 4 रकात अब हुए, ईशा के 4 रकात अब हुए जब वो सुन्नतें पढ़ता है, मगरिब के 3 रकात अब हुए उसके बाद वाली सुन्नतें पढ़ लेता है, ये थ्योरी है। तो लिहाजा नमाज पूरी नहीं हुई, लेकिन फर्ज में और सुन्नत में फसल, ये फर्ज है ये फर्ज नहीं है, इसमें ग्याप के लिए एक तस्बीह पढ़ना है, फर्क के लिए तस्बीह, दुआ नहीं तस्बीह। रिवायत आयशा सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा अंतस सलाम मिनकस सलाम व इलैका यरजू सलाम, ये 3 जुमलों से चौथा जुमला नहीं, सिर्फ इतना ही। जब यह समझने के बाद जब ये दुआ ही नहीं है, जैसे कि कोई भी दुआ बगैर हमदो सना के इब्तदा नहीं होना, बगैर हमदो सना के ख़त्म नहीं होना, जो भी दुआ बगैर अल्लाह की तारीफ दुरूद नबी अलैहिस्सलाम से शुरू ना हो और उस पर ख़त्म ना हो, वो दुआ के लिए आसमान के दरवाजे खुलते नहीं, यानी अल्लाह ताला तक उस दुआ को पहुंचाया नहीं जाता, मुअल्लक रहती है, ये समझना है। आम आदमी में इसकी समझ को पैदा करना बड़ी मुश्किल हो रही है, लिहाजा इस मुख्तसर के इसमें भी अब दुरूद के साथ थोड़ी सी दुआ करते चल रहे, तो बाज़ तवील दुआ करते हैं, बाज़ कह लिया कि हमें दुआ की ज़रूरत ही नहीं, हमने जो नमाज पढ़ी वही दुआ है, जबकि दीगर रवायतें नमाज पढ़ा ये पढ़ा फिर अपने रब के रूबरू हाथ नहीं उठाया, मांगा नहीं, क्या इतना अपने रब से इतना बेनियाज है बंदा, फरिश्तों के करीमा थे हादिस से होता उनका ऐसा सरमा, वो सरमा जिसमें पानी जरीजे रख के बैठने के बाद बर्फ़ में तब्दील होता है, उन्होंने मिस्री रहमतुल्लाह अलैह इंतहाई सब जो बर्फबारी वाला मकाम के पास बड़ी मुश्किल से दुआ के वक्त पर इस हाथ को छुपा कर एक हाथ निकाले, वाक़ियात हिकायत के मुताबिक हातिफ ग़ैबी यानी आवाज़ का आना, आवाज़ देने वाला दिखाई नहीं देना, हातिफ के माने वो हों, इसलिए बाद में टेलीफोन आया तो उसको हातिफ कह दिया गया, क्योंकि बाहर से आवाज़ आती थी कहने वाला दिखता नहीं था, अब तो वो कैफियतें ख़त्म हो गई, लिहाजा अंग्रेज़ों के लफ्ज़ से टेलीफोन है तो टेलीफोनी बोलो अभी बोलने की ज़रूरत नहीं वगैरह वगैरह, आवाज़ ही आई आती है आवाज़, आप कैफियत पैदा कीजिए, आपकी गलती पर आवाज़ आती है, आपकी तारीफ पर आवाज़ आती है, जब आप अल्लाह के होते हैं अल्लाह के फरिश्तों के ज़रिए से अल्लाह ताला कहलवाते हैं, हमेशा अदब का एहतमाम करने वाले हज़रत सुफयान सौरी रहमतुल्लाह अलैह ताबईन में से हैं, फिकर सोच में मस्जिद में दाखिल होते हुए सीधा पैर रखने के बजाय बायां पैर रख दिया, फौरन अरे बैल आवाज़ दे दी गई, लेकिन लखब किसका था, खिताब किसकी तरफ से था, फिर इसलाह किसकी तरफ से थी, सबसे ज़्यादा पसंद के लिए सौरी सौरी उनके नाम के साथ, यहाँ तो मस्जिद में कदम रखने निकालने के बारे में इतनी सख्ती है, हम तो मीटिंगों के लिए दुनियादारी के लिए सबसे अच्छा मुकाम मस्जिद है, दो रकात पढ़ने के बाद सबसे आराम मान लेंगे, उस जैसा करने के लिए इंतजाम भी वही करवाना चाहिए, बॉल ओपर आप स्टैंडर्ड्स वगैरह आप दूध
दांतों की सफाई वगैरह मस्जिद के बाद में घर होते हुए भी उन्हें इसके लिए यहाँ आएगा। पूरी दुकानदारी यहाँ से चलना, ये चलना, उनका आना एक सबसे बड़ा एहसान है। तू क्यों करता ये करता, जिसके पास जितनी समझ वही करेगा, सिर्फ इशारा देना है। ये समझ के जरिए से ठहरन दो आते आते एक घंटे, हाँ एक घंटे के बाद आते हो। अलगरस तो लिहाजा उसमें खाली तस्बीह फर्क होना है मुख्तसर से मुख्तसर अल्फाज, ताकि दुआ हो। जुनून मिस्र रहमतुल्लाह का आवाज़ आई, तूने एक हाथ निकाला जो रखना था हमने रख दिया, अगर दो हाथ रख निकालता तो दो हाथों में रखते थे। ये तलब कर रहे हैं तो अल्लाह का हाथों खाली नहीं करता, वो एहसास वाली कैफियत पैदा होना है। उन्हें हाथ उठा रहे जो का दिख रहा नहीं था, दिखने की ताकत कहाँ से पैदा हुई वगैरह वगैरह। अलगरज या जुम्मन ने बात जब आई, सलाम वाला ताल्लुक तालीमात खुदाबंदी से है, कुरान का हुक्म है। फिर फरमाया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इन्ना मिन अशराति साअति अस्सलामु बिलमारिफती। फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लिम अला मन अरफ्ता व अला मन लम तारिफु। सिर्फ पहचानत की बुनियाद पर सलाम करना शुरू हो जाए, मैं इनको जानता हबीब भाई सलाम अलैकुम, गुलाम भाई सलाम अलैकुम, ये दूसरे दिख रहे तो क्या आएंगे, भाई यानी है क्या है। सिर्फ शनाख्त और पहचान की बुनियाद पर अगर सलाम होने लग जाए, अब मुसलमान दिख रहा है इस बुनियाद पर सलाम करे, एक नहीं दो मरतबा चेहरा फिरा के देखेगा इसने मुझे सलाम किया, क्या रिश्ता है, क्या पहचानत है, कब से मेरा ताल्लुक है, अब सोचने लग गया। इस्लामियत का रंग है, अपना शनाख्त पहचान है, सलाम करो, कहीं से ही मतलब नहीं निकालना, पहचान की बुनियाद पर सलाम नहीं करना, ये कहां से निकला। मजाक फरमाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसको तुम शनाखते जानते हो सल्लिम अलामन अरफ्ता, जिससे तारुफ है जानते हो जानकारी है उससे पूरी सलाम करो, वह अलामन लम तारिफ हो, और जिसको तुम नहीं जानते हो बस मुसलमान है, शनाख्त और पहचान नहीं है, मगर सलाम करो। क़यामत को दूर करने के तरीक़े, आप ख़ुद को अपने रहमत से अल्लाह की रहमत से ख़रीब करने के तरीक़े सलीक़े, रोज़मर्रा की ज़िंदगी के अंदर तरीक़े पैदा करना है। ख़ालू सलामा, इन्होंने सलाम किया अल्लाह का सलाम भेजिए, इसी की वजह से सूरह यासीन में इसी जैसा हो, सलामुन क़ौलम मिन रब्बिर रहीम, सलाम अल्लाह ताला की तरफ से, इस वाक़े के साथ जुड़ी हुई आयत नहीं है मतलब। बहरहाल एक मेहमान समझ कर शनाख्त पहचान की बुनियाद पर नहीं था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जहाँ मेहमानों को बिठाने का मकाम था बिठा दिया, क्यों समझे कि दीवान खाने में उनको ठहरा दिया, तेज़ी के साथ काम किया, फौरन तेज़ी के साथ गए, गाय के बछड़े को ज़बह किया, गर्म पत्थर के ऊपर उन्हें थोड़ा वादी या नशेबी इलाके में पत्थर को गर्म करके गोश्त को उसके ऊपर रखे, ये मसाले वसाले आप लोगों की हमारी आदत है, दुनिया नहीं खाती, खाना नहीं है, सही ढंग से जीना है तो बगैर मसाले, और हमको तो अलग से उतरता नहीं, कुछ भी नहीं तो हरी मिर्ची थी मेरे तो मिजाज में है, कच्ची हरी मिर्ची भी नमक ला खा लेता हूँ वगैरह वगैरह, ये मसाले वसाले नहीं, सही गजा हुई है जिसम के लिए सेहत के लिए वगैरह। तो आपने एक बछड़ा हनीस
उसको कहते हैं, जिसको आजकल आपको पत्थर का गोश्त बोलते हैं, उन्हें मसाला लगा के पत्थर गर्म करके दे रहा हूँ, उस तरह खाइए आप भी आसानी के साथ। दो ज़्यादा से ज़्यादा तीसरा आदमी, 14 आदमी आया तो आपको कम पड़ेगा, 3 आदमियों के लिए एक बकरा बराबर होगा, ज़्यादा नहीं होगा। मसाले और आपको नहीं खाना है, आपको परेशान करना है, बस शक्लें दावत आपको बीमार कराना है वगैरह वगैरह, एक वक्त पे बुला के उस वक्त पे नहीं खिला के आपको परेशान करना है, आपको इस ज़िंदगी में तकालीफ से जीने जीने लगाना है, जल्दी मरने लगवाना है। मैंने तो बता दिया, मौत आमतौर पर 2 किस्म की होती है, एक हादिसात के साथ जुड़ी हुई है, एक असल फितरत के साथ। एहतियात वगैरह इन हादसा जैसी चीज़ों से बचने के लिए, जुड़ने के लिए, उसके आगे भी है बात पूरी, यहाँ ख़त्म नहीं होती। तो चुनाचे पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुछ देर भी ज़्यादा देर नहीं की, यानी जल्दी जल्दी के साथ हनीस गर्म पत्थर पर भुनाकर फौरन बछड़े को लाकर मेहमानों के सामने रख दिया, दस्तरखान तैयार है, बिस्मिल्लाह शुरू फरमाइए, कोई आगे नहीं, किसी की रगबत इसने खाने पीने की, उन्होंने हम फुला ही तारुफ भी नहीं किया और आपने उनके मारिफत को जानना भी नहीं चाहा, मेहमान समझे, और फौरन जवाब भी नहीं दिए। फलम्मा रा अयदियहुम, जब देखा आपने, गौर किया, इनके हाथ आगे नहीं पड़ रहे, ना हुआ बकरा, बड़े शौक से फौरन हर जगह एहतियात चलेगी, खाने पर कौन कितना मोहतात रहता है वो देखने के लिए, तो एक वक्त देखे इशा के बाद बोलकर तहज्जुद के करीब में आपको दस्तरखान पर छोड़ते हैं, जब उस वक्त अपनी फ़ोटो भी लेके, कैमरा भी लेके, वीडियो रख के साल भर ज़िंदगी भर देखते हैं आपकी।